अस्सलामुअलैकुम भाइयों और बहनों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी अच्छे हैं। पिछले वीडियो में बताया गया था विंटर्स डाइट प्लान फॉर कॉमन कफ कोल्ड के बारे में। इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए कुछ डिजीज फाइटर न्यूट्रिएंट्स को एक्सप्लेन किया गया है। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, नहीं देखा तो ज़रूर देख लें। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो का टॉपिक है तेज पत्ता। तेज पत्ते का बॉटनिकल नेम होता है सिन्नामोमम समाला। तेज पत्ते को इंग्लिश में इंडियन बे लीव्स कहा जाता है। तेज पत्ता खाने में डालो तो खाना हो जाता है डेलीशियस। तेज पत्ते को हमारे इंडिया में स्पाइसेस के तरह यूज किया जाता है। बहुत अच्छी टेस्ट और लाजवाब होने के अलावा तेज पत्ते के बहुत से न्यूट्रिटिव वैल्यूज हैं। चलिए जानते हैं कि ये तेज पत्ता कहाँ पाया जाता है। तेज पत्ते के पेड़ होते हैं ज़्यादातर हिल स्टेशंस पर, जैसे कि सिक्किम, असम, नॉर्थ वेस्टर्न हिमालयन रीजन, मेघालय, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एशिया, ऑस्ट्रेलिया और पैसिफिक रीजन, मिजोरम में पाया जाता है। तेज पत्ते में कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तेज पत्ता विटामिन ए, विटामिन B6 और विटामिन सी का बेस्ट सोर्स होता है। इसके अलावा कैल्शियम, आयरन और मैग्नीज भी पाया जाता है। एक छोटे चम्मच तेज पत्ता पाउडर में पाए जाने वाले माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं कुछ इस तरह से। 0.6 ग्राम तेज पत्ता पाउडर में 0.1 ग्राम फैट होता है, 0.0 ग्राम कोलेस्ट्रॉल होता है, 0.5 कार्बोहाइड्रेट्स होता है, 0.1 ग्राम प्रोटीन होता है। विटामिन ए 1.580 माइक्रोग्राम होता है। विटामिन B2 0.003 मिलीग्राम होता है। विटामिन B3 0.012 मिलीग्राम होता है। विटामिन B6 0.010 मिलीग्राम होता है। विटामिन B9 1.080 माइक्रोग्राम होता है। विटामिन सी 0.300 मिलीग्राम होता है। कैल्शियम 5 मिलीग्राम होता है। आयरन 0.0300 मिलीग्राम होता है। सोडियम 0.100 मिलीग्राम होता है। पोटेशियम 3.2 मिलीग्राम होता है। मैंगनीज 0.049 मिलीग्राम होता है। मैग्नीशियम 0.42 मिलीग्राम होता है। फास्फोरस 0.68 मिलीग्राम होता है। सेलेनियम 0.02 माइक्रोग्राम होता है। वाटर 0.1 ग्राम होता है। तेज पत्ते के क्या क्या फायदे हैं। किसी भी डिजीज का प्रॉपर मेडिकेशन करवाएं। तेज पत्ते को सिर्फ डाइटरी केयर में शामिल कर सकते हैं। तेज पत्ते की तासीर होती है गर्म। ये सर्दी के दिनों में सर्दी लगने से बचाता है। जिनको पहले से ही सर्दी लगी हुई है उनको गर्माहट देकर राहत देता है। तेज पत्ते को हम पानी में बॉईल करके ले सकते हैं या फिर चाय में। इसके अलावा तेज पत्ते को या सूप में या फिर दूसरे खाने में ले सकते हैं। तेज पत्ता कुछ सीजनल एलर्जी जैसे कफ, कोल्ड, फीवर में राहत देता है। तेज पत्ता लंग्स से कफ को कम करके सांस लेने में राहत देता है। तेज पत्ता दिन भर के थकान को दूर करके मूड को करता है फ्रेश। सर दर्द और स्ट्रेस को कम करने के लिए फायदेमंद होता है। तेज पत्ता इम्यूनिटी को बढ़ाता है, यानी कि डिसीज फाइटर होता है। तेज पत्ता हार्ट के सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तेज पत्ता LDL यानी कि लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन को घटाता है। LDL को बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं और HDL यानी कि हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन को बढ़ाता है। HDL के बढ़ने से लो हार्ट डिसीज रिस्क होता है। तेज पत्ता डायबिटीज में बढ़े हुए शुगर लेवल को करता है कम। इसके साथ कोलेस्ट्रॉल और
ट्राइग्लिसराइड लेवल को कम करता है। इस बात का ध्यान देना है कि अगर आपने पहले से ही शुगर लेवल कम करने के लिए मेडिसिन लिया है तो तेज पत्ता उस वक्त ना लें, वरना शुगर लेवल बहुत ही लो हो सकता है। इंसुलिन को प्रॉपर वर्क करने के लिए तेज पत्ता हेल्प करता है। तेज पत्ते में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, यानी कि तेज पत्ता सूजन को ठीक करता है और रोकता है। तेज पत्ता टिश्यूज का रिपेयर करके जख्मों को भरने के लिए मददगार होता है। तेज पत्ते में पाया जाता है एथेनोलिक एक्सट्रैक्ट, यानी कि एथेनोलिक अर्क। ये अर्क पेट में अल्सर होने से रोकता है। अगर खाना अच्छा नहीं लगता और भूख नहीं लगती है तो तेज पत्ता डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा करके भूख लगने में मददगार होता है। तेज पत्ता लीवर के सूजन को कम करके भूख को बढ़ाता है।